किसान सुबह अमरूद का पल्ला से ताजा अमरूद चुनता है। वह फल लेकर घर लौटता है, लेकिन भागोना सूख चुकी होती है। इसलिए किसान भागोना लेकर पास की नदी तक दौड़ता है। रास्ते में उसे कुछ दुर्बल सी तोते मिलते हैं जो गिरते ही रह गए हैं। किसान उनके लिए पानी और भोजन का रेस्क्यू प्लान सोचता है। उसने बाजार से एक छोटा मगर ताकतवर पानी पंप खरीदा। इस पंप को जमीन में गाड़कर चलाया तो पानी फव्वारे की तरह दूर तक फैल गया। सब तोते एक एक करके प्यास बुझाते हैं। फिर किसान हर तोते को अमरूद का एक एक टुकड़ा खिलाता